अच्छा सुनो भाई लोग, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी जरूर बजा देना। मेरी वीडियो जब ऑनलाइन आए ना तो आपके भी फोन की घंटी बज जाए। दोस्तों, जिस चीज़ की हमें इंतजार थी फाइनली Xiaomi ने लॉन्च कर दिया है Redmi K30। तो चलिए इस फ़ोन की अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि यह फ़ोन जो है कैसा देखने को मिलता है। यहाँ पे कुछ चाइनीज़ लैंग्वेज में लिखा है जो कि मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि यह जो चाइनीज़ रिटेल यूनिट है। बॉक्स हटाने के बाद जो यहाँ पे कुछ पेपर वर्क्स मिलते हैं, साथ में जो फ़ोन को सुरक्षा देने के लिए एक कवर मिलता है। तो चलिए इसको भी रखते हैं साइड में। यहाँ पे हमारा अपना डिवाइस है, कुछ इस तरीके का दिखता है, इसको भी रखते हैं साइड में। बॉक्स के अंदर जो है हमें चार्जर और एक है ना USB-C केबल देखने को मिलेंगे। यह जो है इंडिया चार्जर नहीं है, तो हमारा जो है इंडिया में इसका कोई भी ज़रूरत नहीं है, हमें इसके लिए अलग से एक चार्जर खरीदना पड़ेगा। यह जो चार्जर है 5G वेरिएंट के लिए 30 वाट का चार्जर दिया गया है। 4G वेरिएंट के लिए जो है आपको 27 वाट का जो है फास्ट चार्जर दिया जाएगा। तो कुछ चार्जर का जो है अंतर है 4G और 5G वेरिएंट में। फ़ोन के ऊपर से लीड हटाते हैं तो कुछ इस तरीके का जो है हमें एक फिनिश देखने को मिलता है। वाकई में बहुत ही बेहतर फिनिश है और Xiaomi ने इसी Redmi K30 पे जो है कुछ अलग सा डिज़ाइन दिया है। कैमरा जो है आपको कुछ इस तरीके का एक सर्कुलर रिंग में देखने को मिलेगा, 4 कैमरा सेटअप। उसके नीचे जो आपको LED जो है फ्लैश, ड्यूल LED फ्लैश दिया गया है। Redmi K30 को जब इंडिया में लॉन्च किया जाएगा तो आपको 4 कलर में अवेलेबल होगा, डीप सी लाइट कलर, टाइम मोनोलॉग कलर और एक फ्लावर शैडो कलर, एक पर्पल जेट फैंटेसी कलर। तो कुछ इस तरह का कलर ऑप्शन जो है हमें इसी Redmi K30 के साथ जो है देखने को मिलेगा। उसके बाद फ़ोन की फिजिकल ओवरव्यू दिखाए तो कुछ इस तरीके का आपको डिज़ाइन देखने को मिलेगा, जो कि एक प्रीमियम फिनिश डिज़ाइन है। कैमरा जो है एक सर्कुलर रिंग में है और कैमरा जो है अंदर की तरफ है। तो कुछ इस तरीके का देखने को मिल रहा है। मुझे जो कैमरा का डिज़ाइन पसंद नहीं आया, आपको क्या आया मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हाँ, फ़ोन का जो है अलग कॉन्सेप्ट है ना Xiaomi ने इस Redmi K30 पे इस्तेमाल किया, जैसे कि कुछ डिज़ाइन जो है आपको कर्व टाइप का देखने को मिल रहा है। फ़ोन के ऊपरी हिस्से की ओर जो है आपको आईआर ब्लास्टर देखने को मिल जा रहा है और साथ में जो सेकेंडरी माइक्रोफोन भी दिया जा रहा है। और उसके बाद इस माइक की ताकत का अंदाज़ा यहीं से लगाया जा सकता है कि इसमें जो है आपको ऑडियो जूम का भी ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जो कि एक नया कंसेप्ट Xiaomi ने इस फ़ोन के साथ इस्तेमाल किया है। उसका डिस्प्ले के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो हमें एक बड़ा सा डिस्प्ले 6.6 इंच का एक फुल HD प्लस डिस्प्ले मिल रहा है, जिसकी जो स्क्रीन से बॉडी की रेशियो आपको 91.1% है। उसके बाद इस फ़ोन में जो है आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया गया है। और डिस्प्ले की जो रिफ्रेश रेट के बारे में बात करें तो वो जो है आपको 120 हर्ट्ज पे जो है काम करता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। स्क्रीन पे जो कुछ चाइनीज़ लैंग्वेज में लिखा गया है, जो कि मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है। इंग्लिश लैंग्वेज कहाँ से सिलेक्ट करेंगे ये भी मुझे कुछ पता नहीं चल रहा है। मैं बाद में जो है इस चीज़ को ट्राई करूँगा। यहाँ पर जो आप रिफ्रेश रेट भी डिस्प्ले का ना चेक कर सकते हैं, यहाँ पर कुछ इस तरीके का दिख रहा है। और उसके बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो स्क्रीन का रिफ्रेश रेट है वो काफ़ी अच्छा है। मुझे उतना समझ में नहीं आ रहा है, तो मैं जो है इसी तरह फ़ोन को जो है चला के देख रहा हूँ। कैमरा के बारे में बात करें तो कैमरा भी वाकई में काफ़ी कमाल का है। यहाँ पे जो है आप कुछ इस तरीके का कैमरा सैंपल देख सकते हैं। कैमरा में जो है आपको जूम का ऑप्शन दिया गया, 20x का जो है ऑप्टिकल जूम कर सकते हैं। पिछले हिस्से के कैमरा के बारे में बात करें तो आपको जो है 4 कैमरा सेटअप दिए जा रहे हैं। कुछ इस तरीके का आप सैंपल देख सकते हैं कि कितना बढ़िया कैमरा है इस फ़ोन में। पिछले हिस्से की जो प्राइमरी कैमरा है आपको 64 मेगापिक्सल का, जिसके ऊपर सोनी का IMX686 का सेंसर लगा हुआ है। और एपर्चर की बारे में बात करें तो f1.89 का एपर्चर दिया गया है। सेकेंडरी कैमरा जो आपको 5 मेगापिक्सल का है, जो कि आपको मैक्रो लेंस है। और जो तीसरा कैमरा है आपको 2 मेगापिक्सल का है डेप्थ फ़ोटो क्लिक करने के लिए। और जो चौथा कैमरा है आपको 8 मेगापिक्सल का जो है 120 डिग्री वाइड एंगल फ़ोटो हम क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद हाँ, एक चीज़ तो मैं आपको बताना भूल ही गया, इस फ़ोन में जो है कैमरा के साथ साथ जो है आपको कुछ अलग अलग सा जो है ऑप्शन दिए गए, जो कि आपको iPhone 10 या फिर iPhone 11 में दिए गए। यहाँ पे मीमोजी का ऑप्शन दिया गया है, जो कि अलग अलग मीम्स बना सकते हैं सेल्फी कैमरा के साथ। उसके बाद जो है आपको सुपर नाइट सीन मोड दिया गया है, रॉ फॉर्मेट दिया गया है। और हाँ, ड्यूल सेल्फी में जो आपको प्राइमरी लेंस जो आपको 20 मेगापिक्सल का दिया जा रहा है और सेकेंडरी लेंस जो आपको 2 मेगापिक्सल का दिया जा रहा है। और फिंगरप्रिंट का जो है ऑप्शन आपको जो है सबसे अलग Xiaomi ने इस फ़ोन में इस्तेमाल किया है। ना पीछे दिया गया है, ना आगे इन डिस्प्ले में दिया गया है। यह जो है आपको राइट साइड में दिया गया है फिंगरप्रिंट सेंसर। बैटरी की कैपेसिटी के बारे में बात करते हैं, यहाँ पे जो आपको 4500 mAh की बैटरी कैपेसिटी दी गई है, और जिससे जो आपको 30 वाट से जो है फास्ट चार्जर से चार्ज कर सकते हैं, बहुत ही कम समय में चार्ज हो जाएगा। कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो आपको 5G या फ़ोन है तो कनेक्टिविटी 5G ही होगा। USB-C है, 3.5 mm का हेडफोन जैक है। इंडिया में जो इसकी प्राइस आपको 6GB और 64GB के लिए 20,100 रुपये हो सकती है। 4G के लिए जो है आपको 16,100 रुपये हो सकती है। लेकिन इंडिया में अभी लॉन्च यह फ़ोन नहीं हुआ है, लॉन्च होगा तो ना मैं आपको अपडेट कर दूंगा। वैसे आपका इस फ़ोन के बारे में क्या कहना है मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। यह जो फ़ोन है मैं गिव अवे कर रहा हूँ, गिव अवे पे जो लाइक टारगेट है आपको 10 के है, तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए।